बदलते मौसम के साथ मौसमी नज़ला, ज़ुकाम, एलर्जी, आँखों और नाक से पानी बहना, छींकें आना, गला ख़राब, हलक में कीड़ा गिरना, नज़ला ज़ुकाम जो क़ुव्वत मुदाफ़त की कमी से हो, नाक की झलियों में सोज़श, गले की खराबी, खांसी, जिस्म में दर्द, बुखार, नाक और आँखों से पतली और ख़राशदार रतूबत का अखराज होना, छींकें आना, हलक में कीड़ा गिरना। इन अलामात में अपने करीबी होम्योपैथ के मशवरे से दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं।